हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आप देख सकते हो मेरे चैनल पर मैं फ्लिपकार्ट से क्या लेके आया हूँ, जो कि एक बोट है। हम इसको टेस्टिंग करेंगे और इसको अनबॉक्सिंग करेंगे, पूरा रिव्यू में इसका दे दूंगा। और ये इसका कीमत ज़्यादा नहीं है, 204 रुपये। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप चेक कर सकते हो, ख़रीद कर ला सकते हो, जो करना कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी किए इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। तो एक बात बताऊं आपको, मेरे चैनल को आप आते हो, वीडियो देखते हो, मेरे चैनल को क्यों नहीं सब्सक्राइब करते हो? अरे जल्दी कर दो, 1K कर दो जल्दी। चलिए बिना देरी किए करते हैं इसको अनबॉक्सिंग। तो आप देख सकते हो जैसे कि दोनों बोट है। जैसे कि आप देख सकते हो ये है बोट, इसके अंदर चम्मच जैसा है, देख सकते हो। ओके, ये क्या चीज़ है? तो चलिए इसको हम पानी में टेस्ट करके देखते हैं। इसका लुक देख सकते हो, लुक ऐसा। आग लगा कर मैं इसका अंदर ऐसा रख दूंगा, तो देखते हैं क्या होता है, स्टार्ट होता है या नहीं होता है, बोट चलता है या नहीं चलता है। तो करते हैं स्टार्ट। मैंने बत्ती जला दी है, तो देखते हैं 1 मिनट में ये स्टार्ट हो जाएगा। आवाज़ भी आ रहा है। अभी जल रही है, 1 मिनट में स्टार्ट हो जाएगा। बोट चल रहा है, देख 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 कैसे आवाज़ कैसे सुन। अरे ना, अरे आप देख सकते हो। अरे अरे बार बहुत सुंदर। देखो कैसे बोट स्टार्ट हो गया, कितना आवाज़ आ रहा है, इंजन इनका चालू हो गया है। अब देख सकते हैं, अमेजिंग यार। ठीक है, इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज़। देख सकते हैं कैसे स्टार्ट होके चल, अभी स्टार्ट होके चल रहा है। बहुत मज़ा आ रहा है देखने में। अरे यार, ये सच में स्टार्ट हो गया बोट। कैसा आवाज़ आ रहा है देख सकते हैं। इसका आवाज़ आप देख सकते हो। पूरा स्टार्ट हो गया है, जैसे इंजन स्टार्ट होता है वैसे ही चलता है। अच्छे से स्टार्ट हो गया, चलो देख सकते हो। अभी पानी में छोड़ूंगा, स्टार्ट हो जाएगा। देखो बुझ गया, अभी नहीं चलेगा। सो गाइस, मैंने इसका वीडियो बना दिया। आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना और लाइक करना, कमेंट करना प्लीज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।